जब धूल, गंदगी या पराग जैसे बाहरी कण नाक में प्रवेश करते हैं तो वे अंदरूनी झिल्ली को उत्तेजित करते हैं। यह उत्तेजना एक प्रतिक्रिया उत्पन्न करती है जिसका उद्देश्य इन अवांछित तत्वों को बाहर निकालना है। यह प्रतिक्रिया नाक की सुरक्षात्मक क्रिया का एक हिस्सा है। नाक के अंदर विशेष तंत्रिका कोशिकाएं उत्तेजना को महसूस करती हैं। ये कोशिकाएं तुरंत मस्तिष्क को एक संकेत भेजती हैं। यह संकेत मस्तिष्क को सूचित करता है कि नाक में जलन पैदा करने वाला कुछ प्रवेश कर गया है जिसे बाहर निकालने की आवश्यकता है। मस्तिष्क से छींकने का आदेश मिलने पर शरीर एक शक्तिशाली प्रतिक्रिया शुरू करता है। इसमें फेफड़ों से हवा का तेजी से निष्कासन शामिल है। यह हवा नाक और मुंह के माध्यम से जोर से बाहर निकलती है जिससे धूल और गंदगी जैसे कण बाहर निकल जाते हैं।